नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर आज स्वागत है आपका नरवाल में हमारे डेयरी फार्म में। ये देखिए, इस टाइम सभी एनिमल्स की मिल्किंग जो है वो हम कर रहे हैं। मिल्किंग मशीन के लिए मैं आपको कहना चाहूँगा कि बहुत सारे लोगों को इस बात का डाउट रहता है कि क्या मिल्किंग मशीन से इनके थनों में कोई इफ़ेक्ट तो नहीं पड़ता या कोई नुकसान एनिमल को ना हो। तो लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूँ ऐसा कुछ भी नहीं है। मिल्किंग मशीन बहुत ही सेफ़ है। देखिए, ये वाली सभी गाइस की मिल्किंग हो चुकी है। एक फ्रेश डिलीवर्ड काऊ भी हमारे पास अवेलेबल है। सेकंड दूसरी भी हाथ में है, ये देखिए। और फीमेल काफ इसके साथ आपको मिल जाएगा। ये देखिए, बहुत ही अच्छी क्वालिटी का फीमेल काफ है। ये अभी 2 दिन का काफ है और इसकी मिल्किंग कैपेसिटी जो है वो